हेलो एवरीबॉडी, बात करेंगे बिहार एसएससी टाइपिंग से जुड़ी दोस्तों महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में। देखिए, दूसरे यूट्यूबर आपको ये जानकारी नहीं देंगे, ठीक है। देखिए, एग्जाम शुरू होने से पहले टाइपिंग टेस्ट दोस्तों, ये बातें आपको जान लेनी बहुत जरूरी है, ठीक है। पहले दोस्तों हम वीडियो को शुरू करते हैं, उसके बाद हम बताते हैं आपको। देखिए, सबसे पहले बेसिक जानकारी पे बात करते हैं दोस्तों को। टाइपिंग टेस्ट आपको पता है कि शुरू हो चुका है। टाइपिंग कब से शुरू होगा, मतलब शुरू नहीं हुआ है दोस्तों, 13 जुलाई से शुरू होने वाला है और 17 जुलाई तक यानी 5 दिन टाइपिंग होने वाला है। टाइपिंग कहाँ होगा दोस्तों? टीजीएस आईनो पाटलिपुत्र में होगा, पटना में होगा। ये सब तो आपको पता होगा, ठीक है। इसमें टोटल कैंडिडेट की अगर बात करें कितना बुलाया गया है, 45,758 का। 50,000 प्लस कैंडिडेट थे जिनका प्रेफरेंस टाइपिंग में जिसने यस किया था, जिन्होंने नो भी किया था दोस्तों, उनको भी बुला लिया गया है, ठीक है। देखिए, कुछ स्टूडेंट यहाँ पर छाटा गया है, हो सकता है उनका मार्क्स कम हो सकता है, ठीक है। कोई स्पष्ट मतलब ये जानकारी नहीं है दोस्तों कि क्यों मतलब 50,000 प्लस स्टूडेंट है उनको कम कर दिया गया है। हो सकता है दोस्तों उनके जो फिजिकल वाला पोस्ट हो वो हो सकता है, ठीक है। बाद में पता चलेगा, ठीक है। एग्जाम शुरू होने से पहले दोस्तों कुछ जरूरी बातें आपको ध्यान रखनी है। देखिए, क्या बातें हैं दोस्तों? सबसे पहले इंपॉर्टेंट, कीबोर्ड का सारा बटन काम कर रहा है। देखिए, जब आप टाइपिंग टेस्ट देने जाइएगा, सेंटर में पहुंचिएगा, तो आपका मॉक टेस्ट होगा। मॉक टेस्ट जैसे कि ऑनलाइन आप रेलवे के एग्जाम देते हैं तो कुछ क्वेश्चन पहले आता था दोस्तों, अब तो नहीं आ रहा है। देखिए, मॉक टेस्ट करवाता था, तो उसमें जब भी जाइएगा ना टाइपिंग में, तो आपका मॉक टेस्ट होगा, कुछ वर्ड लिखने को दिया जाएगा आपको, ठीक है। देखिए, आपको करना क्या है, जितना कीबोर्ड है ना, जितना भी उसका बटन है दोस्तों, सारा का एक बार दबा कर देख लेना है कि सारा बटन काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है। देखिए, ये बात बहुत जरूरी है। नहीं आप जांच करते हैं, सपोज जांच नहीं, आप जांच कुछ कुछ बटन ABCD ऐसे जेड दबा के आपने देख लिया, बाकी कुछ जो स्पेस वाला है, बाकी कुछ जो भी है दोस्तों वो आपने चेक नहीं किया। और टाइपिंग करते समय दोस्तों जब आपका एग्जाम शुरू हो जाता है, उस टाइम उस बटन का काम हो जाता है, तो वो बटन देखने के बाद आपको लगे कि वो तो काम ही नहीं कर रहा है। तो अगर काम नहीं कर रहा तो कितना आपका मतलब बर्बाद हो गया, समझ लीजिए। दोबारा मांगेगा उतना समय बर्बाद हो गया। तो आपको करना क्या है, जितना भी दोस्तों वहां पर बटन है कीबोर्ड का, सारा बटन को एक बार दबा कर देख लेना है काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। ये बातें सबसे इंपॉर्टेंट है। दूसरा पॉइंट दोस्तों, कोई बटन ढीला है या जाम हो तो वो भी देख लेना है आपको। कहने का मतलब क्या है, आप टाइपिंग मारते तो कोई कोई बटन देखते हैं ज्यादा ढीला हो जाता है, ठीक है, दबाइएगा तो पता भी नहीं चलता है कब दब गया। ढीला भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। अपना कंफर्टेबल के अनुसार देख लीजिएगा, जैसे कि आप टाइपिंग घर पर करते हैं, ठीक है। तो जाम नहीं होना चाहिए दोस्तों, एक ये भी देख लीजिएगा, ढीला तो नहीं होना चाहिए, साथ ही साथ कड़ा नहीं होना चाहिए। देखिए, कोई जाम होता है, टिपने पर टिपाता नहीं है, एक बार में फंस जाता है, तो वैसे में आपको समय बर्बाद होगा और कैरेसी पे भी आपका इफेक्ट पड़ सकता है, ठीक है। तो ये दोनों बातें आपको सबसे इंपॉर्टेंट है। टाइपिंग टेस्ट होने से पहले मॉक टेस्ट में आपको देख लेना है, मॉक टेस्ट जरूर होगा आपका। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो स्टूडेंट हमसे पूछ रहे थे वो बताएंगे, उसके अलावा बहुत सारे आपका कन्फ्यूजन में बहुत सारे सवाल आप पूछ रहे थे, ठीक, ऑनलाइन ऑफलाइन बहुत सारे सवाल, सभी का हम जवाब देंगे इस वीडियो में, ठीक है। वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है। टाइपिंग दोस्तों देखिए ऑनलाइन होगा, स्पष्ट है, स्क्रीन पे होगा। कहने का मतलब क्या है, देखिए एक तरफ जहाँ यहाँ पे स्क्रीन बना होगा, ये स्क्रीन समझ लीजिए, यहाँ पर आपका मैटर लिखा होगा, ठीक है। यहाँ पर मैटर लिखा होगा, यहाँ दूसरा दूसरा बॉक्स होगा, नीचे हो सकता है, ठीक है। तो वहां पर आपको देख के इसमें से देख कर दोस्तों इसमें लिखना होगा, ठीक है। तो स्पष्ट है, ऐसा होगा। देखिए, अब दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि बैक स्पेस काम करेगा कि नहीं करेगा। देखिए, हमने पिछला एक वीडियो बनाया था, उसमें बोला था कि बैक स्पेस जो है दोस्तों काम करेगा। बहुत सारे नेगेटिव कमेंट आ रहे थे, सर आप ऑफिशियल जानकारी नहीं दे रहे, मतलब गुमराह कर रहे। देखिए दोस्तों, बैक स्पेस फिर बोल रहा हूँ कि काम करेगा, ठीक है। बैक स्पेस आपका काम करेगा, यस। माउस दोस्तों वर्किंग, देखिए माउस वर्किंग में दोस्तों आपका काम करेगा, स्क्रॉलिंग नहीं होगा। ऊपर नीचे करने के लिए कर्सर दबा के आपको करना होगा, ध्यान रखिएगा। नो कलर, ये क्या है देखिएगा, आप कोई वर्ड लिखते हैं दोस्तों तो गलती हो जाता है। सपोज दैट, जैसे कि हमने लिख दिया यहाँ पर कलर ही स्पेलिंग लिख देता हूँ, COLO, मतलब हम कलर का स्पेलिंग गलत लिख दिया, ठीक है। कलर का स्पेलिंग ये तो नहीं होता है। तो ये दोस्तों नीचे में आप मोबाइल पर भी लिखते हो तो नीचे यहाँ पर रेड करके हो जाता है, ठीक है। कोई गलत वर्ड लिखते हैं तो ये दोस्तों काम करेगा नहीं, काम करेगा नहीं, दिखाएगा आप गलत लिख रहे हैं कि सही लिख रहे हैं। समझ गए ना बात को, ठीक है। मान के चलिए कलर का स्पेलिंग है COLOUR, हमने ये लिख दिया, ठीक है, गलत चांस से लिख दिया, तो नीचे में रेड कलर का हाईलाइट हो जाता है। आप गलत कोई भी वर्ड लिख के देखिएगा नीचे हो जाएगा, मोबाइल पर भी लिखिएगा तो नीचे हाईलाइट करने लगता है, ठीक है। तो वो आपको नहीं दिखाएगा, ठीक है। एरर मतलब कहने का मतलब क्या है, एरर्स जो होगा दोस्तों, जितना भी आप टाइपिंग कर लिए तो लास्ट में एरर दिखाएगा तो नहीं दिखाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कितना गलती हो रहा है, वो सब नहीं दिखाएगा। ये सब दोस्तों कुछ सवाल थे, इसके अलावा और बाकी भी सवाल है जो उसका मैं जवाब देता हूँ। देखिए क्या सवाल था, देखिए हालांकि दोस्तों देखिए
टीसीएस का दोस्तों जो फॉर्मेट है उसका मैं जवाब दे रहा हूँ, हालांकि बोर्ड की तरफ से ये स्पष्ट नहीं किया गया है कि ऐसा होगा कि नहीं होगा। एक्यूरेसी पर भी बात करेंगे आगे। देखिए अगर ये सब दिया है सारा कुछ मतलब काउंट होगा, कीवर्ड काउंट होगा, टोटल वर्ड काउंट होगा, टाइपिंग जो वर्ड है काउंट होगा, ये सब काउंट होगा। हालांकि ये ऑफिशियल नहीं है दोस्तों, ध्यान से समझ लीजिएगा इस बात को, ठीक है। देखिए दोस्तों इसके अलावा क्या टाइपिंग टेस्ट छोड़ सकते हैं। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट कर रहे थे सर हमारा मन है, हमारा 130 नंबर है, 135 नंबर है, क्या हम नॉन टाइपिंग वाले पर हमारा मेरिट नहीं बन जाएगा। देखिए तो आपको टाइपिंग में भले आप फेल हो जाए, आप टाइपिंग सीखे हो चाहे नहीं, आपको जाना है, एग्जाम देने जाना है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों बचे हुए समय में क्या करना है उससे पहले एक्यूरेसी पर देख लेते हैं। देखिए एक्यूरेसी इसमें दोस्तों बोर्ड की तरफ से स्पष्ट नहीं किया गया है कि कितना % एक्यूरेसी है। हालांकि दोस्तों एक्यूरेसी आपको क्या रखना है, कोशिश करना है ओबीसी SC ST कैंडिडेट आप है तो 90% से ज़्यादा रखना है। आप दोस्तों जनरल कैंडिडेट है, ठीक है, तो आपको क्या करना है दोस्तों ध्यान रखिएगा उनका 93%। आप कोई भी कैटेगरी हो आपको 95% मेंटेन करना है। देखिएगा टाइपिंग टेस्ट आप देने जाइएगा हड़बड़ी में दोस्तों एकदम तेजी मारने में एक्यूरेसी गलती हो जाता है। तो आपका जो हिंदी करते हैं तो 30 वर्ड है आपको पता है, इंग्लिश करते हैं तो 35 वर्ड पर मिनट है। हमको 45 नहीं मारना है, 40 नहीं मारना है, हमको 36-37 पर ही रखना है, एक्यूरेसी मेंटेन करना है। इस बात को ध्यान में रख लीजिएगा। अब देखिए दोस्तों बाकी बचे हुए दिनों में क्या करना है। देखिए अब टाइपिंग उतना समय नहीं देना है, आधा घंटा डेली प्रैक्टिस कीजिएगा, एक्यूरेसी पर ध्यान दीजिएगा, ज़्यादा दिमाग पर स्ट्रेस नहीं लेना है दोस्तों, मतलब मानसिक तनाव से बचना है आपको, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट को घबराहट होने लगती है, पूछ रहे थे बहुत सारे स्टूडेंट टाइपिंग टेस्ट कब होगा, 2014 से पेंडिंग है। हालांकि पेंडिंग तो है ही दोस्तों ये वैकेंसी, ठीक है, मतलब बहुत हुआ कैंसिल हुआ धांधली हुई, ठीक है। अब तो दोस्तों फाइनल घड़ी आ चुकी है, आपको माइंड फ्रेश होना है। अब देखिए दोस्तों डॉक्यूमेंट्स के बारे में कुछ बात कर लेते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। देखिए आपका एडमिट कार्ड तो जारी नहीं होगा, मेंस का दोस्तों आपका एडमिट कार्ड ले जाना है, ध्यान रखिएगा, और एक आईडी कार्ड जैसे आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड या दोस्तों ड्राइविंग लाइसेंस, कोई भी जिसमें आपका फोटो हो साफ साफ वो ले जा सकते हैं आप। सेंटर पर दोस्तों 1.5 घंटा पहले पहुंचना अनिवार्य है। कहने का मतलब क्या है, जब आपका जो शिफ्ट में एग्जाम है आप कमेंट में ये बताइएगा आपका किस दिन एग्जाम है और कौन सा शिफ्ट में है, ठीक है। सेंटर पर दोस्तों 1.5 घंटा पहले आपको पहुंच जाना है, ठीक है। देखिए दोस्तों परीक्षा से 30 मिनट पहले गेट भी बंद कर दिया जाएगा, तो ध्यान रखना है, आपको पहले पहुंच जाना है, 4 घंटा पहले ही पहुंच जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। 2 घंटा पहले पहुंच जाना है, कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर वेट करना दोस्तों, ठीक है, ना कि एग्जाम छोड़ना, ठीक है। तो ये दोस्तों बेसिक जानकारी आपको देनी थी। सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी दोस्तों एग्जाम शुरू होने से पहले जो आपका मॉक टेस्ट लिया जाएगा, सपोज अगर मॉक टेस्ट नहीं भी लिया जाता है तो आप बटन दबा कर चेक कर लीजिएगा दोस्तों का काड़ा कोई बटन या ढीला तो नहीं है, ठीक है। हमारा दोस्तों यही आपको बताने का मतलब प्रयास था कि आपको ये बता दे, जानकारी दे दे। सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी कीबोर्ड का सारा बटन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है दोस्तों, बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। कोई दूसरा यूट्यूबर दोस्तों ये जानकारी नहीं देगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम दोस्तों ऑथेंटिक जानकारी आपको देते हैं ताकि आपको फायदा हो सके, और बेल आइकन भी दबा दें दोस्तों, हम ऐसी जानकारी लाते रहते हैं, ठीक है। फिलहाल दोस्तों वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों कोई सवाल पूछना हो, अभी भी सवाल आपका कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से जरूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। धन्यवाद।